हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको M.2 SSD इंस्टॉल करके दिखाएंगे, हार्ड डिस्क प्लस SSD। सबसे पहले हमने लैपटॉप को प्रॉपर्ली स्विच ऑफ कर लेना है, क्योंकि इस मॉडल में बैटरी इंटरनल है। तो हमें सबसे पहले इसके बेस में जो स्क्रूज लगे हुए हैं इसे खोलेंगे। इसमें टोटल 11 स्क्रूज लगे हुए हैं, इसको हम खोलेंगे। एक अच्छे मैग्नेट वाला स्क्रू ड्राइवर ले लीजिए। सभी स्क्रूज की साइज सेम है, सिर्फ एक स्क्रू का साइज थोड़ा सा पतला है और थोड़ा लंबा। जो ये वाला स्क्रू है इसका साइज पतला है और ये थोड़ा सा लंबा होता है। अभी हमने ओपनर की मदद से बेस और टच पैड के बीच में जो गैप होता है उसमें हम ओपनर डाल के बेस को अनलॉक करेंगे। इस मॉडल में मदरबोर्ड टच पैड पे अटैच होता है, सो हमारा बेस बाहर की तरफ निकलेगा। हमने प्लास्टिक के जो लॉक्स है उसको अनलॉक कर लेना है। फिर हमने बेस को ऊपर की तरफ उठा लेना है। ये आप देख सकते हैं, ये आराम से निकल गया है। ये हम आपको इसमें पार्ट्स दिखा देते हैं। ये 2 रैम की स्लॉट से DDR4, ये प्रोसेसर है, ये ऊपर हीट सिंक लगा हुआ है और ये हीट सिंक फैन, ये वाईफाई कार्ड है और ये M.2 की ऑप्शन है। हमारे पास हार्ड डिस्क भी लगी हुई है साथ में इसके। अभी हम बैटरी को खोलने के लिए 2 स्क्रूज को खोलेंगे। बैटरी को हमने ऊपर की तरफ उठा लेना है। एक रिबन सा बना होता है, उसे पकड़ के ऊपर खींच लेते हैं बैटरी को। अभी हमने हार्ड डिस्क को निकाल के इसमें फिर M.2 यूज़ करनी है। हमारे पास 2 की ऑप्शन है, हम दोनों यूज़ कर सकते हैं। M.2 SSD हमारी SanDisk है, हम ये यूज़ करेंगे। प्लस अगर आप हार्ड डिस्क भी साथ में यूज़ करना चाहते हैं एक स्टोरेज के लिए, वो भी यूज़ कर सकते हैं, पर हमने हार्ड डिस्क को निकाल के M.2 यूज़ कर रहे हैं। इस पे एक स्क्रू दिया होता है, उसको हम खोल लेंगे। फिर M.2 को इंसर्ट करेंगे उसकी स्लॉट में। फिर हमने स्क्रू को टाइट कर देना है। अभी हमने बैटरी को इंस्टॉल करना है, जैसे निकाला ठीक वैसे पहले बैक साइड से, फिर कनेक्टर वाली साइड से प्रेस कर देना है इसको। स्क्रूज को 2 स्क्रूज जो है उसको टाइट कर देना है। अभी हम इसका कवर डालेंगे। कवर को पहले बैटरी वाली साइड से रख के फिर सभी साइड से प्रेस कर देना है, ताकि जो प्लास्टिक के लॉक से वो प्रॉपर्ली लॉक हो जाए। अभी बेस के जितने भी स्क्रूज है सभी स्क्रूज को टाइट करेंगे। शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और वीडियोस के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए नई नोटिफिकेशंस के लिए। लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए अगर आपको इससे कोई मदद मिली हो। अभी हम लैपटॉप को स्विच ऑन करके देख लेंगे। अगर आपने बायोस में चेक करना तो F10 बटन प्रेस करके रखना है जब तक कि बायोस इसकी ओपन ना हो। अभी हम इसमें विंडो इंस्टॉल करेंगे। शुक्रिया।